कभी तुम्हारे कान से ई जैसी आवाजें आई हैं जबकि आसपास बिल्कुल शांति थी। तुम तुरंत इधर उधर देखते हो, ये आवाज आई कहाँ से? लेकिन हैरानी बात यह है, आवाज सिर्फ तुम्हें ही सुनाई देती है। तो क्या कान खराब हो गया या इसके पीछे कोई साइंस है? असल में जब तुम बहुत तेज आवाज सुनते हो, ज्यादा तनाव में रहते हो, शरीर थका हुआ होता है, तो कभी कभी कान और दिमाग के बीच भेजे जाने वाले सिग्नल गड़बड़ा जाते हैं। तब दिमाग बिना किसी असली वजह में ऐसी आवाजें महसूस करा देती है। इसे टेनाइटस कहते हैं। अगर ये कभी कभी कुछ सेकंड के लिए हो तो अक्सर चिंता की बात नहीं होती, लेकिन अगर बार बार या लंबे समय तक होता रहे तो इनाइटी डॉक्टर को जरूर दिखाएं।